दुनिया के 3 सबसे खतरनाक झूले जिनको देखने के बाद आप भी यही बोलोगे, मेरे को इस बार रिक्स लेने का ही नहीं है, बिल्कुल रिक्स नहीं लेने का। नंबर 1 गायरो ड्रॉप। दोस्तों, साउथ कोरिया में बना यह झूला कमजोर दिल वालों के लिए बिल्कुल नहीं है। इस झूले में लोगों को ऊपर ले जाकर उनकी कमर पेटियों को खोलकर 350 फुट ऊपर लटका दिया जाता है और फिर फुल स्पीड में नीचे छोड़ दिया जाता है। नंबर 2 पेंडुलम राइड। दोस्तों, यह खतरनाक झूला 150 फीट ऊपर जाकर वहाँ से 120 किलोमीटर पर हॉर की स्पीड से नीचे आता है, जो बहुत ही ज्यादा डरावना है। आखिरी वाले झूले को देखने से पहले कमेंट में जरूर बताएं आप भारत के किस स्टेट में रहते हो। नंबर 3 स्टेयर्स टू हेवन। दोस्तों, इसे दुनिया का सबसे खतरनाक झूला माना जाता है, जहाँ सेफ्टी के लिए कोई भी सुविधा नहीं है और यहाँ झूलने के लिए लोगों को 4000 सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आना पड़ता है।